नमस्कार दोस्तों, आपका भी बच्चा खांसी से बहुत परेशान है तो आप यूज़ कर सकते हो टस्की वेलनेस जूनियर। इसे ब्लू क्रॉस कंपनी द्वारा बनाया जाता है। इसके प्राइस के बारे में बात करें तो ये 60 ml का 85 रुपीज़ में आता है। इसके कंपोजिशन की बात करें तो इसमें लियोसाल्ब्यूटामॉल, अम्ब्रोक्सोल और गॉफेंसिन होता है। ये वेट कफ के लिए यूज़ किया जाता है। इसके यूजेस के बारे में बात करें तो आपके बच्चों को बलगम वाली खांसी आती है तो इसे आप यूज़ कर सकते हो। इसके डोज के बारे में बात करें तो आपके बच्चे की उम्र 7 साल से ऊपर है तो इसे आप 2.5 ml सुबह, दोपहर, शाम को दे सकते हो।